तो गाइस आज था संडे और आज मैं गया था दिल्ली चोर बाजार। तो गाइस आज तो बहुत भीड़ है, ये देख सकते हो आप। अब चलते हैं अंदर। तो गाइस यहाँ पे हमें जूते दिखते हैं जो सिर्फ 250 रुपये में मिल रहे थे। गाइस हम जैसे ही आगे जाते हैं यहाँ हमें बहुत सारे हॉर्न देखने को मिलते हैं। ये सब गाड़ियों के हॉर्न है और चेक करके दे रहे हैं सिर्फ 250 रुपये में। और गाइस हमें यहाँ पे इंडिकेटर मिलता है जो केटीएम का है, और ये देख सकते हो आप, कहीं से भी ये टूटेगा नहीं। और ये भी चेक करके दे रहे हैं, ये सिर्फ 150 रुपये में मिल रहा है हमें। तो गाइस 150 रुपये में बुरा नहीं है। अगर वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब